अस्सलाम वालेकुम। ये जानवरों के अंदर मेटल डिटेक्टर जिससे लोहे कील रबर चेक करने वाली मशीन है। ये बड़े और छोटे हर जानवर में इस्तेमाल की जा सकती है, जिससे हम कोई भी लोहे या कील वगैरह या कोई फॉरेन पार्टिकल है रबड़ वगैरह उसे जो है चेक कर सकते हैं एनिमल के अंदर। तो उसकी डायग्नोस करने के लिए ये मशीन इस्तेमाल होती है। ये मशीन का काम ये होता है कि कोई भी फॉरेन पार्टिकल को डिटेक्ट करना, और ये अच्छे तरीके से डिटेक्ट करती है। और इसका इस्तेमाल 100% जो होता है फ़ायदेमंद कारगर, और हम फील्ड में मोस्टली इसका इस्तेमाल करते हैं।